अच्छा रिजल्ट है। 4 और 3 में थोड़ा कम रिजल्ट ऐसा दिख रहा है माल अभी, लेकिन अभी टाइम है, क्योंकि अभी 21 ही दिन हुआ ना, ऐसा रिजल्ट नहीं मिल सकता। अभी 10 और दिन जाएगा, 10-12 दिन, फिर समझ में आएगा। सबसे अच्छा माल, एक्टिव माल 6-7 और 1 नंबर का। 1 नंबर का लास्ट में डाले थे ना, सीड बहुत अच्छा था। 1,92,000, वो समझ लो कि 2.25 लाख पकड़ो, बहुत क्वांटिटी में था माल। उमर भाई ने गिने थे 100 पीस, 108 पीस आया। मैं बोला कैसा गिने थे आपने? वो आपने भी जो डालते ना, उन्होंने गिने, बोले 100 पीस है, 108 पीस आया। निकाले ना आपने का रिजल्ट, 108 पीस, यानी 100 में 100 भाई है। बदमाशी करते हैं लड़के, ऐसे खेलते रहते हैं। आज 15 अगस्त है और देखो उनके पॉइंट दिख रहे हैं सामने। ये इधर ही सचिन तेंदुलकर का पॉइंट था, इधर ही बेच दिया उसने। बेच दिया क्या? टाइगर होता था, टाइगर थोड़ा डार्क कलर का होता था, और उसके ऊपर पीली लाइन आती है, डार्क ग्रे कलर का, और उसके ऊपर पीली लाइन आती है, उसको टाइगर बोलते थे। ये यहाँ का अपने ये इलाके का नेचुरल प्रोडक्ट है। अच्छा, कुदरती ये तौर पे यहाँ पे ये वैरायटी होती थी, तो उसी को यहाँ पे इन्होंने कल्टीवेट करना चालू किया था पॉन्ड में। और उसमें जो है ना वो टाइम, ये देखिए टाइगर, ये टाइगर